आज का जो हमारा टॉपिक होगा कप सिरप के बारे में। ये कप सिरप क्या फार्मेटेक्स का बनाता है इसका फार्मा, इसका नाम है रेल्टिस। रेल्टिस ये कफ होता है, इसमें थोड़ा शहद भी मिक्स होता है। ये कफ होता है, कफ में अच्छा खासा काम करता है। इसका रिटेल प्राइस है 136 रुपीज़। ये बड़ों के लिए 2 चाय का चमचा दिन में 3 बार और छोटों के लिए 3 बार 1 चाय का चमचा। तो ये जो भी भाई इंशाल्लाह इस्तेमाल करेगा इसमें बहुत रिजल्ट है। इसमें 2-3 फार्मूले दिए हुए हैं, एक फार्मूले से ज़्यादा दिए हुए हैं। 2 थे अमोनियम क्लोराइड वगैरह वगैरह। ये कफ इसमें अच्छा जायका होता है, इसका शहद में मिक्स है, इसमें अच्छा खासा जायका होता है। जो भाई इस्तेमाल करें इंशाल्लाह खांसी के लिए बहुत मुफीद शरबत है। इसका रेट भी बहुत सस्ता है।